ये होम्योपैथी का कफलेक्स है। इसका प्रयोग सूखी खांसी, फंसे हुए बलगम, खांसते खांसते सांस फूलना, इसमें प्रयोग किया जाता है। ये एक सिरप है। बड़ों के लिए 1 चाय का चम्मच और बच्चों के लिए आधा चाय का चम्मच 3 टाइम देना है। जैसा कि इसमें लिखा गया है, एन इफेक्टिव कफ सिरप इंडिकेटेड फॉर अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, अनप्रोडक्टिव कफ, एक्यूट एंड क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। तो ये सूखी खांसी या बलगम फंसा हुआ और निकलता नहीं, खांसते खांसते सांस फूल जाती है, ऐसी परिस्थिति में इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। बड़ों के लिए 1 चम्मच, बच्चों के लिए आधा चम्मच पूरे दिन में 3 बार देना है। आशा है कि आप इन दवाओं पर विश्वास करेंगे। ये होम्योपैथी की सस्ती सुरक्षित दवाएं हैं। इनकी एक्सपायरी 4-5 साल की होती है। इनको घर में रखा जा सकता है और आवश्यकता के समय प्रयोग किया जा सकता है। बची हुई दवा के खराब होने का भी खतरा नहीं रहता है। सुबह, दोपहर, शाम 3 बार ये सिरप लेना है। तो इसको 4-4 घंटे के अंतर से भी ले सकते हैं या सुबह, दोपहर, शाम ले सकते हैं। यदि आवश्यकता हो तो 4 बार भी ले सकते हैं। रात को सोते समय और सुबह उठने के बाद अवश्य ले लें। आवश्यकता हो तो इसमें पानी भी मिलाया जा सकता है, थोड़ा पानी, 1/4 कप। धन्यवाद।